जब कोई तुझसे ऊंची आवाज में बात करे तो ये 5 जवाब दे। नंबर 1, गाली दी ना अगली बार तो तेरी जुबान नहीं तेरी पहचान बदल जाएगी। नंबर 2, जब कोई जरूरत से ज्यादा चिल्लाता है समझ जाता हूं कि सामने वाला खोखला है। नंबर 3, मेरे परिवार को लेकर बोलने से पहले अपने घर में आईना देख। नंबर 4, अगर जुबान ज्यादा चल रही है तो अब हाथ भी चला ले ताकि तेरी औकात खुलकर सामने आ जाए। नंबर 5, मैं वो इंसान हूं जो चुप रहता है लेकिन जिस दिन जवाब देता हूं सामने वाला खुद से नजरें नहीं मिला पाता।